अक्सर मौसम बदलने पर हमको खांसी जुकाम हो जाते हैं। आज मैं आपको खांसी के लिए कुछ टिप्स बताने जा रही हूँ, ध्यान से फॉलो करें। आंवले का चूरन और मिश्री मिलाकर पानी के साथ खाने से पुरानी खांसी चली जाती है। फ्रेंड्स, अदरक और तुलसी के पत्तों का रस शहद में मिलाकर 2 या 3 बार पीने से आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। फ्रेंड्स, तिल और मिश्री को पानी में उबालकर पीने से भी खांसी से आराम मिलता है। फ्रेंड्स, तुलसी के रस में अदरक और पान का रस, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा काला नमक और थोड़ी सी शहद मिलाकर चाटने से खांसी में ज़्यादा आराम मिलेगा आपको। मलट्ठी का चूरन शहद में मिलाकर लेने से भी खांसी ठीक हो जाएगी। फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, 20 ग्राम तुलसी के पत्ते ले लो और 20 ग्राम अजवाइन, 10 ग्राम सेंधा नमक मिलाकर चूरन बना लो। फिर 3 ग्राम चूरन आप गर्म पानी के साथ लो और खांसी में बहुत आराम मिलेगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक्स।